रॉकेट। हेलो दगड़ियों, कना छो? तुम भी ठीक ही वेला, हम भी ठीक छो। ठीक तो कहा छो बच्चों दगड़ परेशानी सर्दी जुकाम खांसी। और आज बांदरी मिलियों को ये अजमैन गैत थोड़ा हल्का सा नमक, फिर यूँ करना ये गले में खांसी नहीं, फिर गर्म होती है ये गर्म हो तो यहाँ बानू बांदरी की खांसी बंद दोनों को ही खांसी हो रहा है। पूजा करने जा रही हूँ मैं, अब ब्लॉग में बने रहे। अब बाद में बताऊंगी क्या क्या सर्दियों में करना चाहिए। में क्या है? इस चम्मच में है तुलसी है, अदरक है। इनके घर में छोटे बच्चे हैं, इनको आजमा के दो, बच्चों को आराम आएगा। बच्चों को चटाऊंगी तो इससे थोड़ा खांसी। खाओ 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 खाओ, चाटो चाटो। अब इसको खा सकते हैं, बड़े छोटे बच्चों को तो देना चाहिए इसको ठंड में। जो ठंड लग रही बच्चों को, इससे ठीक होता है। आप भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चीकू को खिलाया तो चीकू कितना ज़्यादा रो रहा है। देखो जो तू खाएगी वही बच्चे को लगेगा। तेरे को जुकाम है इसलिए तेरे में से भी उसमें गया। ये हो चुका है मेरा पैन गर्म और मैंने डाल दिया इसमें सरसों का तेल और इसको मैं थोड़ा सा ही गुनगुना करूँगी क्योंकि इसके बाद मैं डालूँगी लहसुन। और लहसुन को ये देखिए मैंने लहसुन डाल दिया, इसमें अजवाइन भी डाल दिया, अच्छे से पका दिया। ये देखिए उसके बाद मैं डालूँगी इसको छोटे से एक बाउल में। मेरे पास एक कटोरी है तो मैंने इसमें डाल दी है, ये देख सकते हैं आप। अब मैं लेकर गई हूँ सुमन के पास और सुमन कर रही है मालिश। इससे सिर्फ पैर में करेंगे, चेस्ट में करेंगे और बैक साइड में करेंगे, सर में नहीं लगाएंगे रात के टाइम पे। आप देख सकते हो मैंने भी कर रही है चीकू की। चीकू को बहुत मज़ा आता है मालिश। बोलो मालिश करा चूकी। मैंने 10 से या 15 मिनट मसाज की अच्छे से। उसके बाद मैं जाऊँगी मम्मी के पास। अब मैं कर रही हूँ मम्मी की मसाज क्योंकि मम्मी के भी हाथ पैरों में बहुत दर्द रहता है, इसलिए थोड़ा सा इस तेल से मसाज करूँगी तो मम्मी को बहुत रिलीफ फील होता है। आप लोग भी ट्राई करना कभी। यहाँ पे चल रही है चीकू की मस्ती। क्या चाहिए? ये लो। हाँ बन जाओ भीम, मारो मच्छर को। आइडिया रैकेट। जल्दी मारो। टिश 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 कर दो, ऐसे कर दो। पहनो कपड़े पहनो। टैटू दिखाओ, टैटू सिंघम का टैटू का है। यहाँ बन जाओ सिंघम। जूते पहन लिए, चलो ड्रेस पहन ली सिंघम की, चलो बन जाओ सिंघम। इसको पंजा अटैक, पंजा अटैक। अब क्या बनेगा चू? अब क्या बनेगा बताओ? क्या डॉक्टर? हाँ। डॉक्टर किट का है ये। और चू भाई क्या बनेगा? अब क्या चू क्या बनेगा? अब क्या बनेगा चू बताओ? नो चू क्या बनेगा? अब क्या बनेगा? चलो डॉक्टर बनो। ये डॉक्टर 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 जल्दी जल्दी फीवर चेक करो, जल्दी जल्दी फीवर चेक करो। कहाँ गया थर्मामीटर? क्या चाहिए? जल्दी चेक करो, जल्दी आओ। हाँ फीवर चेक करो। ओ ओ ओ ओ नो ओ नो ओ नो ओ नो। हाँ कितना फीवर है? 5। चलो ये लो फीस, दवाई लो। वेट अच्छा ठीक है, दवाई जल्दी दो।
नो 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 आऊ टॉफी टॉफी बेटा चीकू की मस्ती के साथ करते हैं आज का ब्लॉग एंड आई होप आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। बाय।